हाय गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हैं सब? बढ़िया ही होंगे। और सब नया ताज़ा क्या कर रहे हैं? आज हमारे को अपने उस्ताद जी मिले हैं, पुराने वाले। हम आज अपने उस्ताद जी के साथ जा रहे हैं और उनका चेला भोलू राम जो हमारे साथ घूम रहा है। ठीक है। आजकल बरोटी वाला में डिमांड कम हो रही है, बरोटी वाला यूनियन में डिमांड कम चल रही है, इसलिए हम भी सब देख रहे हैं कि कब हमारा नंबर आएगा लोडिंग और अनलोडिंग कंफर्म करने के लिए। जैसे ही हमारा लोडिंग कंफर्म होएगा मैं आप सब लोगों को बताऊंगा कि हम इधर जा रहे हैं लोडिंग कंफर्म करने के लिए। तब तक नए साल की शुरुआत सबकी हो चुकी है। अपना नए साल अच्छे से बिताएं सब लोग और अपने काम